बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज हमारे कंप्यूटर कोर्स की क्लास नंबर 3 है और आज के इस टॉपिक के अंदर मैं आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन करना सिखाऊंगी और इसके साथ साथ स्क्रीन के ऊपर जो डेस्कटॉप की चेंजेस होती हैं वो बताऊंगी, जैसे कि स्क्रीन सेवर, वॉलपेपर चेंजिंग, बैकग्राउंड चेंजिंग, साउंड इफ़ेक्ट्स, ये चीज़ें मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो चलते हैं अपने पहले टॉपिक की तरफ और हमारा पहला टॉपिक है वॉल्यूम अप एंड डाउन करना। स्पीकर की मदद से वॉल्यूम को अप एंड डाउन कैसे किया जाता है, चले मैं बताती हूँ। सिस्टम ट्रे में आपको एक स्पीकर बना हुआ दिखाई दे रहा है। इस स्पीकर पर क्लिक करने से आपके सामने एक स्लाइडिंग बार आ जाएगी। इस बार को ऊपर करने से वॉल्यूम ज़्यादा हो जाएगा और नीचे करने से आवाज़ जो है इसकी जब वॉल्यूम कम हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव ऑन करते हैं, जो कि है डेस्कटॉप चेंजेस। हम डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करते हैं, आपके सामने एक छोटी सी लिस्ट आ गई है। इस लिस्ट में मौजूद सबसे आखिरी ऑप्शन पर्सनलाइज पर क्लिक करती हूँ मैं। अब आपके सामने एक स्क्रीन आ गई है, ठीक है। यहाँ पर आप टॉप पर चेंज द विजुअल एंड साउंड ऑन योर कंप्यूटर लिखा हुआ देख रहे होंगे। इसके बिल्कुल नीचे बॉक्स में बहुत सारे थीम भी दिए हुए हैं। हर थीम में जो है बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं, जैसे कि विंडो कलर, डेस्कटॉप, बैकग्राउंड, साउंड और स्क्रीन सेवर। ये देख सकते हैं आप, सबसे पहले बैकग्राउंड है, स्क्रीन सेवर, ये सब कुछ मौजूद है, पहले से तयशुदा डिज़ाइन के साथ दिया हुआ है। इस वक्त पहले नंबर पर जो थीम आप देख रहे हैं वो विंडोज़ 7 की थीम दिखाई दे रही है। आप सबको यहाँ पे दिखाई दे रही है विंडोज़ 7 की थीम। इस पहली थीम में बैकग्राउंड, डेस्कटॉप, विंडो कलर और साउंड पहले से तय किया गया है, लेकिन स्क्रीन सेवर यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसके ऊपर क्रॉस डला हुआ है। स्क्रीन सेवर नहीं तय किया हुआ, इसके नीचे नन लिखा हुआ है। अब मैं नेक्स्ट थीम पर क्लिक करती हूँ। आपके सामने आप देखिए नीचे दिए गए डिज़ाइन भी बिल्कुल बदल गए हैं। अब देखिए, अगर मैं इस विंडो को मिनिमाइज़ करूं तो आप देखें कि कंप्यूटर के डेस्कटॉप की स्क्रीन भी बिल्कुल बदल गई है। तस्वीर के साथ साथ इस तस्वीर के मुताबिक साउंड और विंडो भी तब्दील हो चुका है। विंडो का जो कलर है वो भी तब्दील हो चुका है। नीचे दिए गए ऑप्शन में से कलर हम अलग-अलग चेंज भी कर सकते हैं। अब आपको मैं कलर चेंज करना बताती हूँ। देखिए, यहाँ विंडो कलर पे मैं क्लिक कर रही हूँ। हमारे सामने जो स्क्रीन अभी आएगी, इस पर अब अपनी मर्ज़ी के जो कलर्स हैं वो चेंज कर सकते हैं। इसमें मुख्तलिफ़ कैटेगरी के बहुत सारे कलर्स, बहुत सारी तस्वीर हमें नज़र आ रही हैं। इस लिस्ट में किसी भी एक कलर पर क्लिक करेंगे तो वो हमारी तस्वीर जो है वो सिलेक्ट हो जाएगी। लिस्ट में मौजूद बाकी तस्वीरों को देखने के लिए स्लाइड को नीचे करना पड़ेगा। अगर हम चाहते हैं कि सारी तस्वीरें हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन पर बारी बारी तब्दील होते रहें तो हमें स्क्रीन पर मौजूद सेलेक्ट आल के बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा और वो भी हम कर सकते हैं। ये जो ऊपर टॉप पे आपको दिखाई दे रहा है, तो सेलेक्ट ऑल पे क्लिक करते हैं, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मैं देख सकूँ कि ये तमाम तस्वीरें हैं मेरी स्क्रीन पर लगने के बाद कैसी होंगी। अब जैसे सिलेक्ट ऑल पर क्लिक किया तो चेंज पिक्चर एवरी, यहाँ पर इस पर क्लिक करना है और इस पर जाकर 10 सेकंड कर देना, यानी टाइम अपना फिक्स कर देना है कि 10 सेकंड के बाद मेरी तस्वीर बदलती जाए और सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव चेंजेस पे क्लिक करके मिनिमाइज़ करेंगे तो आप स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि वो तमाम तस्वीरें जो हम पिक्चर या तस्वीरें जो हमने देखी थी वहाँ पर, वो तमाम की तमाम 10 सेकंड के फासले से या 10 सेकंड के बाद तब्दील होती रहेंगी। बारी बारी हर वो तस्वीर अपनी जगह चेंज करेगी जो तमाम की तमाम हमने देखी थी। यहाँ पे ऊपर आपको ब्राउज़ का ऑप्शन नज़र आ रहा है, इस बटन को दबाकर आप अपनी मर्ज़ी की तस्वीर भी ला सकते हैं। बॉक्स के नीचे एक ड्रॉप डाउन मेन्यू है जिसके ऊपर पिक्चर पोजीशन लिखा हुआ है। इस मेन्यू में 5 ऑप्शंस हैं। सबसे ऊपर फिल लिखा हुआ है, हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने से देख सकते हैं मॉनिटर पर पिक्चर पूरी की पूरी आ गई है। इस लिस्ट के दूसरे ऑप्शन में फिट लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करने से तस्वीर अपने असल साइज़ में आ जाती है। ये देखें, थोड़ी सी कम जितनी साइज़ की पिक्चर थी
और अगर तस्वीर मॉनिटर की स्क्रीन से छोटी हो तो स्क्रीन के दाएं और बाएं नीचे तरफ ब्लैक जगह रह जाती है, जैसा कि आपको दिखाई दे रही होगी। अब हम अपने तीसरे ऑप्शन की तरफ मूव ऑन करते हैं और वो है स्ट्रेच की ऑप्शन। ये तो आपको मालूम होगा ही कि स्ट्रेच का मतलब होता है खींचना। इस ऑप्शन को जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो कंप्यूटर तस्वीर को खींचकर फिर से पूरी स्क्रीन पर फैला देगा। नेक्स्ट ऑप्शन है टाइल की। इस पर क्लिक करने से पिक्चर अगर छोटी होगी तो कंप्यूटर उस साइज़ की तस्वीरों से मॉनिटर की स्क्रीन को भर दे, यानी उस साइज़ जितनी साइज़ तस्वीर में थी, तस्वीर का जितना साइज़ था उसको मुख्तलिफ उसमें कर देगा। पांचवी और आखिरी जो ऑप्शन है वो है सेंटर की। इसका मतलब ये है कि इस ऑप्शन के तहत तस्वीर मॉनिटर की स्क्रीन के दरमियान में आ जाएगी, और अगर तस्वीर छोटी हो तो मॉनिटर की स्क्रीन का कुछ हिस्सा खाली होने की वजह से ब्लैक नज़र आएगा। फ़िलहाल मैं अभी पहले ऑप्शन फिल को सिलेक्ट करती हूँ ताकि मुझे अपनी स्क्रीन भरी भरी दिखाई देने लगे। आप अपनी मर्ज़ी से अपनी स्क्रीन को कोई भी ऑप्शन के तहत सिलेक्ट कर सकते हैं। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है वो विंडो का कलर है। इस वक्त मेरी विंडो की स्क्रीन का जो कलर है वो स्काई ब्लू है। विंडो का जो कलर दरअसल कहाँ पे दिखाई देता है, वो टाइटल बार में, विंडो के बॉर्डर के ऊपर, स्क्रीन के कलर के ऊपर। इसके अलावा स्टार्ट मेन्यू और टास्क बार का कलर भी वही होता है जो हम यहाँ से विंडो का कलर सेलेक्ट करते हैं। जो विंडो के बॉर्डर का जो कलर होता है वो भी यहीं पे होता है, ठीक है। अब इस पर मैं क्लिक करती हूँ, जो एक नई विंडो हमारे सामने ओपन होगी। इसमें आप देखें कि बहुत सारे मुख्तलिफ कलर कम्बिनेशन दिए हुए हैं। यहाँ से आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं जो है इस वक्त चॉकलेट कलर का जो है वो इंतखाब करती हूँ। देखें आप स्टार्ट मेन्यू, विंडो का जो कलर है और टास्क बार का जो कलर है वो तब्दील होकर चॉकलेट कलर हो गया है। आपको एंड पे दिखाई भी दे रहा है, ऊपर टॉप पे भी दिखाई दे रहा होगा। इसके नीचे आपके सामने जो इनेबल ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन मौजूद है, इसके ऊपर क्लिक करने से तमाम जो बार्स हैं वो ट्रांसपेरेंट हो जाती हैं, ठीक है, यानी कलर ट्रांसपेरेंट हो जाता है, यानी इनके नीचे जो भी स्क्रीन होगी वो भी किसी हद तक दिखाई देने लगेगी। अब इस ट्रांसपेरेंसी को कम या ज़्यादा भी किया जा सकता है। आपको देखिए माउस की मदद से मैं करके दिखा भी रही हूँ उसकी इंटेंसिटी को कम या ज़्यादा, और आपको ऊपर टॉप पर दिखाई भी दे रहा होगा। इसके मज़ीद नीचे अगर आप देखें तो आपके पास शो कलर मिक्सर का ऑप्शन है। इसके साथ बने इस एरो पर क्लिक करने से हमारे सामने स्लाइडिंग बार आ जाती हैं। यहाँ से हम अपनी मर्ज़ी से स्टार्ट मेन्यू, विंडो और टास्क बार का कलर बना सकते हैं। फ़िलहाल मेन्यू में सेव चेंजेस पर क्लिक करके हम वापस अपनी पहली वाली विंडो पर चले जाते हैं। अगला ऑप्शन जो है वो हमारा साउंड का आता है। इसके नीचे डिफ़ॉल्ट विंडो लिखा हुआ है। इस पर क्लिक करने से हमारे सामने साउंड का जो है डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। नीचे दिए गई जो टैब्स हैं इनमें से अगर हम देखें तो साउंड स्क्रीन की टैब दी गई है। साउंड टैब से मुराद ये होता है कि जब भी कंप्यूटर हम स्टार्ट कर रहे होते हैं या जब भी कंप्यूटर पर कोई वर्क कर रहे होते हैं तो जो मुख्तलिफ़ आवाज़ें आती हैं वो इसी ऑप्शन की मदद से आती हैं। इसके बाद हम अपने लास्ट ऑप्शन की तरफ मूव ऑन करते हैं। इस विंडो में नीचे दाएं जानिब स्क्रीन सेवर का ऑप्शन मौजूद है, जिसके नीचे नन लिखा हुआ है। आइए हम स्क्रीन सेवर के बारे में आपको मैं बताती हूँ। हम सीखते हैं इसके बारे में, जिसके नेम से ही ज़ाहिर है कि स्क्रीन सेवर हमारी स्क्रीन को महफूज रखने के काम आता है। अब मैं स्क्रीन सेवर के ऊपर ऑप्शन पे जब क्लिक करती हूँ तो आप देखें कि स्क्रीन सेवर सेटिंग का जो डायलॉग बॉक्स है वो ओपन हो गया है। इसमें आप एक ड्रॉप डाउन मेन्यू देख रहे हैं जिसके ऊपर स्क्रीन सेवर लिखा हुआ है। इस ड्रॉप डाउन मेन्यू के ऑप्शन में से पहले ऑप्शन पर क्लिक करने से ऊपर बने मॉनिटर मेन्यू में क्लिक करने से विंडोज़ 7 लिखा हुआ आ गया है। ये टेक्स्ट वक्त के साथ साथ मूव भी कर रहा है, आप देख सकते हैं। इस स्क्रीन में सेटिंग के साथ आपको प्रीव्यू का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ मैं बताती चलूँ कि हर बटन की सेटिंग मुख्तलिफ होती हैं। मैं आपको कोई भी आइकन सेलेक्ट करके इसकी सेटिंग बताती हूँ। सेटिंग के साथ वाले जो बटन प्रीव्यू पर क्लिक करती हूँ
तो देखेंगे जैसे ही मैं आपके सामने प्रीव्यू पर क्लिक करने लगी हूँ, तो प्रीव्यू पे क्लिक करने से क्या होगा कि जो आपकी स्क्रीन पे जो भी चीज़ शो हो रही है वो पूरी की पूरी सामने दिखाई देने लग जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि प्रीव्यू का बटन दबाने से हम ये देख सकते हैं कि स्क्रीन सेवर पर जो हमने सेलेक्ट किया है वो हमारी स्क्रीन पर लगने के बाद कैसा दिखाई देगा। हम जैसे ही अपने माउस को हिलाएंगे, सामने आया हुआ जो स्क्रीन सेवर है वो हट जाएगा। अभी मैं आपको हटाकर भी दिखाती हूँ, यानी कि मैं अपने माउस को क्लिक करूँगी, कोई भी बटन क्लिक कर लूँगी, उसके ऊपर राइट लेफ़्ट आपकी चॉइस है। जैसे क्लिक किया तो देखें वो ऑप्शन हट गया है। यानी आपको स्क्रीन सेवर को स्क्रीन से हटाने का तरीका भी पता चल गया। हम माउस को हिलाने के बजाय कीबोर्ड की मदद से भी कोई भी की बटन दबा कर भी ये स्क्रीन सेवर को हटा सकते हैं। अगर आप कोई भी की दबा देंगे तब भी स्क्रीन सेवर हट जाएगा। इन बटन के नीचे वेट के ऑप्शन पर 1 लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर हम अपने कंप्यूटर में 1 मिनट तक कोई काम नहीं कर रहे तो हमारे कंप्यूटर पर ये स्क्रीन सेवर का जो भी ऑप्शन होगा या जो भी लिखा हुआ होगा, हमने सेट किया होगा, वो ऑटोमेटिकली चलने लगेगा। हम यहाँ से इन एरोस को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इनका दौरानिया बढ़ा भी सकते हैं और इनका दौरानिया जो है कम कर सकते हैं। मैंने 5 मिनट तय कर दिया है। अब मैं इसको प्रेस कर देती हूँ ओके, और वापस अपनी पहली वाली स्क्रीन पर या विंडो पर आ जाती हूँ। विंडो में बाएं तरफ आपको एक पैन नज़र आ रहा है, जिसमें क्लिक करने से मैं मुख्तलिफ ऑप्शन को देख सकती हूँ, आप भी देख सकते हैं। फ़िलहाल मैं इस पैन में मौजूद डिस्प्ले के बटन पर क्लिक करती हूँ। हमारे सामने एक और स्क्रीन आ गई है। इस स्क्रीन के बाएं तरफ हम जो है जो चेंजेस देख सकते हैं वो डिस्प्ले सेटिंग के बारे में है, चेंज डिस्प्ले सेटिंग। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक और स्क्रीन खुल जाएगी। यहाँ सबसे पहले डिस्प्ले के सामने सिलेक्ट मॉनिटर का जो सिलेक्ट बॉर्डर है वो सिलेक्ट कर देते हैं, देख सकते हैं आप। इसके नीचे रेजोल्यूशन लिखा हुआ है जो कि दरअसल स्क्रीन का जो ऑर्डर और स्क्रीन के मुताबिक है। यहाँ से हम अपनी स्क्रीन की क्वालिटी और क्वालिटीज़ में चेंजेस कर सकते हैं। रेजोल्यूशन के सामने बना हुआ ड्रॉप डाउन मेन्यू खोलने से हम देख सकते हैं कि हमारे सामने जो भी लिस्ट आई है उसमें 4 ऑप्शन मौजूद हैं। यहाँ से मैं बारी बारी हर ऑप्शन को सिलेक्ट कर रही हूँ, तो आप अपने ऊपर बने हुए LCD मॉनिटर पर स्क्रीन एरिया में होने वाली तब्दीलियों को देख सकते हैं। जी स्टूडेंट्स, ये थी हमारे ऑनलाइन कंप्यूटर कोर्स की क्लास नंबर 3। उम्मीद करती हूँ आप सबको अच्छे से समझ आई होगी। तो आज का टास्क आपको देती चलूँ। सबसे पहले तो आपने अपने वॉल्यूम की प्रैक्टिस करनी है, जो कि बहुत इजी टास्क है। सिंपल अप एंड डाउन करके एक दफ़ा देख लेना है। और उसके बाद जो आज का बेसिक टास्क है वो यही है कि आपको जो मैंने डेस्कटॉप के ऊपर चेंजेस करना बताई हैं, यानी वॉलपेपर लगाना और पिक्चर्स को रोटेट करना, चेंज करना, आप कोई भी पिक्चर लगाकर आप मुझे बताएंगे। और उसके साथ साथ आपने विंडो यानी स्क्रीन सेवर भी लगाकर बताना है। उस पर आप कुछ भी टाइप करके भी लगा सकते हैं। यहाँ मैं आपको एक बात और बताती चलूँ कि आपके जो बेसिक कंप्यूटर के कंपोनेंट्स थे उनकी तीनों क्लासेस मुकम्मल हो चुकी हैं, और कल से इंशाअल्लाह ताला हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव ऑन करेंगे, और जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और मुझे उम्मीद है कि आपको बड़ा ही